अली फरमाने लगे मेरी पांच बातें याद कर लो, और फरमाने लगे ऊंटों पर बैठकर तलाश करने निकलोगे तो ये बातें तुम्हें मिलेंगी कहीं भी नहीं, ले लो हमसे हासिल कर लो, ये फैज है। फरमाया ढूंढने निकलोगे ना ढूंढने तो तुम्हें ये मिलेंगी, ढूंढने से नहीं चीजें मिलेंगी। फरमाने लगे पांच बातें ले लो यार हजरत शेर खुदा की पांच बातें, आज इसको सबक के तौर पर रट्टा लगा लो, इसे याद कर लो, दिल में बिठा लो। शेर खुदा की पांच बातें, इल्म और हिकमत का निचोड़, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से लिया हुआ फैज, वो हुजूर की उम्मत को बांटते हैं, अपने से मोहब्बत करने वालों को अता करते हैं। हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाने लगे पांच बातें ले लो, तुम ऊंटों पर बैठ के निकलोगे तो थक जाओगे लेकिन ये बातें तुम्हें कहीं न मिलेंगी। हजरत अली बातें बयान करते हैं, फरमाते हैं पहली बात ये याद रखना, बंदे को उम्मीद सिर्फ अपने रब से रखनी चाहिए, जीत जाओगे दोस्तों दुनिया में अगर ये बात आ गई तो, बच जाओगे, दिल ठंडा रहेगा, बेकरारियां बेचैनियां परेशानियां जान छोड़ जाएंगी, उम्मीद सिर्फ अपने रब से रखो। हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु दूसरी बात बयान करते हैं, फरमाते हैं अपने गुनाहों से डरा करो। तुम गरीब होने से डरते हो, तुम तंगदस्ती से डरते हो, तुम लोगों की दुश्मनी से डरते हो, अपने गुनाहों से डरो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी नाफरमानियां रब की नाराजगी का सबब बन जाएं। अपने गुनाहों से डरो। और तीसरा मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अगर तुम जाहिल हो ना, तुम्हें पता नहीं, तो इल्म के बारे में सवाल करने से कभी ना शर्माना, पूछ लेना फायदा होगा, किसी से बात कर लेना फायदा होगा, किसी से सीख लेना नफा हो जाएगा, किसी को मान लेना अपना उस्ताद, जिंदगी भर समझदार हो जाओगे, फैजयाब हो जाओगे। और हजरत अली शेर खुदा चौथी बात इरशाद फरमाते हैं ये उलमा के लिए, फरमाए अगर आलिम को किसी मसले का इल्म ना हो तो गलत बात ना बताए बल्कि कह दे वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है। ये बात याद रखें, जिस बात का पता ना हो, जिसकी खबर ना हो, जिस पर उबूर ना हो, उस बात को आगे बयान ना किया जाए और कभी भी गलत बात ना बताई जाए। हजरत अली शेर खुदा हमें सबक देते हैं। और पांचवी बात हजरत अली शेर खुदा इरशाद फरमाते हैं याद रखना, ईमान में सब्र की वही हैसियत है जो जिस्म में सर की हैसियत है। अपनी जिंदगी सब्र के साथ गुजारना।